हेलो दोस्तों, यह सैमसंग का B310 मॉडल नंबर का मोबाइल है। इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि मोबाइल ऑन करने पर इसमें हेडफोन का सिंबल आ रहा है। ये देखिए, इसमें हेडफोन का सिंबल आ रहा है। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम मैंने ट्रेस कर लिया है, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना है। ठीक है, तो आपको एक जंपर लगाना है। ये देखिए, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आपको एक जंपर लगाना है। इस पॉइंट से इस पॉइंट तक। ठीक है, अभी बैटरी लगाकर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हेडफोन का सिंबल गया। अब इसका जो साउंड काम नहीं कर रहा था, तो अभी देखते हैं साउंड वर्क कर रहा है या नहीं। ये देखिए, साउंड भी वर्क कर रहा है। ठीक है, और ऐसा भी कुछ नहीं कि इस जंपर से ही काम हो जाएगा। हेडफोन से रिलेटिव अगर कोई कंपोनेंट भी शॉर्ट हो गया है तो ये प्रॉब्लम आ सकता है। ठीक है, ओके।